तो दोस्तों सर्विस सेंटर वालों ने मेरे साथ थोड़ा गलत काम किया है। इसको लेके मैं जाकर वहाँ पे कंप्लेंट करने वाला हूँ। ये देखिए मेरा बाइक 3300 चला हुआ है, 3344 चला हुआ है और मैं इसको सेकंड सर्विस के लिए लेकर गया था सर्विस सेंटर में। तो उन्होंने जो सर्विस किया, यहाँ पे देखिए मेरे एग्जॉस्ट है, इसका साउंड काफ़ी लाउड हो गया है। पहले इतना लाउड था नहीं, ये काफ़ी लाउड हो गया है। मुझे ये समझ में नहीं आ रहा कैसे हुआ। मैंने सर्विस सेंटर में बात की, उन्होंने बोला कि लेके आने के लिए कि आपके साथ भी सर्विस सेंटर में ऐसा हुआ है सेकंड सर्विस के बाद या फिर किसी भी सर्विस के बाद, तो मुझे ज़रूर बताएं।